हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है सब ठीक ठाक से होंगे। शुरू करते हैं आज का व्लॉग। ये हमारे पिजन सब फीड ले रहे हैं। इधर हमारा सील मुर्गा, सील चूजे, ये सब इधर घूम रहे हैं। सुबह सुबह का मौसम, ठंडा मौसम। मस्तियाँ जारी हैं इनकी, खेल कूद मस्तियाँ इनकी जारी है। पिजन हमारे इधर बैठे हुए हैं। सील मुर्गा हमारा इधर मिट्टी में खेल रहा है, चूजे हमारे इधर मिट्टी में खेल रहे हैं, सब मस्ती कर रहे हैं। ये दोस्तों मिट्टी मैंने इनके लिए ही डाली हुई है, ताकि खाना खुना खाने के बाद मिट्टी में खेलते रहें। मिट्टी में खेलने से इनका थोड़ा अच्छा रहते हैं, बढ़िया से इनकी ग्रोथ होती है, इसलिए मिट्टी गिरा रखी है इनके लिए। मुर्गी आज हमारी अंदर ही है, एक दिन खोलते हैं एक दिन नहीं खोलते हैं, इसलिए अंडों पे बैठी है ना, या एक दो दिन के बाद ही खोलते हैं। सील चिक्स हमारे इधर दाना पानी खा के सब घूम रहे हैं। मुर्गा हमारा इधर मिट्टी में मस्तियाँ जारी हैं। बस ये इकट्ठे होने लगे हैं सारे, अब सब इधर ही मस्तियाँ करते रहेंगे। ये पट्टा हमारा इधर इनके लिए ऐसे अलग अलग बॉक्सेस बना दिए हैं, ताकि जोड़ा लगे इनका। एक इधर सामने बना दिया, इनको बंद करके आगे से बंद कर देते हैं। कबूतर हमारे इधर घूम रहे हैं। चल भाई, तू बाहर की देख रहे है? बाहर जाना है की देख रहे बाहर? कोई आ रहा है बाहर मिलने लिए? चल तुम इधर दाना दूना खा ला, घूम फिर लो, मस्तियाँ कर लो। दोस्तों आज कहीं जाना है, कोई मेरा कज़न है, वो मेरा बीमार है, हॉस्पिटलाइज है। हो सकता है 1 या 2 दिन वहाँ पर उसके पास मेरे को रहना पड़े, तो फिर 1 या 2 दिन वीडियो शायद नहीं आएगी, और आपको मैं किसी न किसी तरह अपडेट दे दूँगा वीडियो बनाकर। हाँ ओके फ्रेंड्स, वीडियो को यहीं एंड करते। लगता है गाड़ी आ गई है जाने के लिए। वीडियो अच्छी करो लाइक, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, दुआओं में याद रखना। मिलेंगे एक अगली वीडियो अगले टॉपिक के साथ। तब के लिए गुड बाय, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल।